हाय फ्रेंड, वेलकम टू 3S ग्रुप को। तो फ्रेंड, बहुत दिन बाद मैंने वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। तो ये जो फ़ोन है मेरे पास अभी, ये है Vivo Y22। तो ये फ़ोन फ़िलहाल ऑन नहीं हो रहा है, ठीक है। कस्टमर ने बोला है उनका हाथ से ये फ़ोन गिर गया है, उसके बाद ये ऑन नहीं हो रहा है। तो ये फर्स्ट टाइम मैंने ओपन किया है। यहाँ पे कोई मदरबोर्ड पे कोई टेक्नीशियन कुछ भी नहीं किया है, सेरखानी नहीं किया है। फर्स्ट टाइम मैंने खोला है इसका। तो बैक पैनल हीट देने के बाद खोलना पड़ता है, इसलिए मैंने अलग सा टेबल पे ही मैंने इसका बैक पैनल को निकाल लिया था। वो वीडियो यहाँ पे मैं नहीं शो कर रहा हूँ। तो अभी इसमें क्या इशू है ये हम लोग पहले चेक करते हैं। तो मैंने डीसी पे ये फ़ोन को मेजर करके आप लोगों को दिखाता हूँ। ये जो मेरा डीसी मशीन है, यहाँ पे देखिए, ये 5 वोल्ट 5 एम्पियर पे सेट किया हुआ है। तो अभी मैंने ये चार्जर प्लग कर देता हूँ इसमें। देखिए, थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है, सेम मोबाइल से भी एक मोबाइल से वीडियो हो रहा है तो थोड़ा दिक्कत हो रहा है। देखिए, मैंने यहाँ पे चार्जर प्लग कर दिया। तो अभी रीडिंग देखिए क्या ले रहा है, ठीक है। ये देखिए, तो इसमें डीसी रीडिंग ये लेता है। और ये फ़ोन को अगर हम पावर सप्लाई से ऑन करने के लिए कोशिश करेंगे तो देखिए इसमें क्या आता है। मैं दिखाता हूँ आप लोगों को। देखिए, यहाँ पे फुल शॉट शो हो रहा है। और दूसरी साइड पे देखते हैं। ये देखिए, ये जो फ़ोन है ये फुल शॉट शो हो रहा है। तो आज ये जो फ़ोन है ये कहाँ से शॉर्ट है ये हम लोग फाइंड करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए, तो आप लोगों को कुछ ना कुछ यहाँ पे नॉलेज मिलेगा। जो बिगिनर है उनके लिए ये वीडियो है, जो पहले से ही रिपेयरिंग फील्ड पे है, जिनका बहुत सारा जानकारी है, तो उनके लिए ये फ़िलहाल ये वीडियो नहीं है। तो आप स्किप कर सकते हो ये वीडियो। अगर पहले से आप बहुत ही अच्छा टेक्नीशियन है तो ये वीडियो स्किप कर सकते हो। अगर ये जो फ़ोन है इसे किसी के पास अगर पावर सप्लाई नहीं रहेगा, वो अगर ये फ़ोन को फॉल्ट फाइंड करेगा, वो कैसे करेगा? इसके लिए मैंने ये डीसी जो आपका मल्टीमीटर का जो पोर्शन है ये देखा रहा हूँ, ठीक है। अगर आप लोगों को ये आता है तो बहुत ही अच्छा है, नहीं आता है जिनको ये कैसे फाइंड करना है वो भी ये देख सकते हो, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे मल्टीमीटर का जो रेक मतलब रीडिंग है वो देखने के लिए कोशिश कर रहा हूँ आप लोगों को। थोड़ा सा यहाँ पे बहुत सारा मोबाइल खुला हुआ है तो थोड़ा सा यह स्पेस कम है। तो देखो, मल्टीमीटर जो है इसमें मैंने बाजार मोड पे रख दिया है। यहाँ पे देख सकते हो, ये बाजार मोड पे रखा है। और इसमें देखिए, ये देखिए साउंड हो रहा है, ठीक है। जो शट करेंगे, जब ये ऐसे शट करते हैं तो वहाँ पे देखिए बीप बीप साउंड हो रहा है। तो इसे हम ये रेड वाला प्रोब को ग्राउंड कर देते हैं और ये जो ब्लैक वाला है इसे हम कनेक्टर पे चेक करते हैं, ठीक है। तो देखिए, मैंने पहले ये जो पॉजिटिव टर्मिनल है ये यहाँ पे चेक करता हूँ। देखिए, यहाँ पे फुल शॉट शो हो रहा है, ये देखिए। और ये जो ग्राउंड है इसमें तो शॉट बताएगा इसमें। तो ये ग्राउंड है, देखिए। तो फुल शॉट शो रहा है, ऐसे भी शॉट फाइंड कर सकते हैं। और दूसरा जो है, इसे जो जीयर से कैसे शॉट फाइंड करेंगे वो देखना है, ठीक है। तो देखिए, इसमें मैंने इसे डायोड मोड पे रख दिया। देखिए, यहाँ पे डायोड मोड शो कर दिया। अभी भी क्या करना है, ये रेड वाला प्रोब को ग्राउंड कर देना है। और दूसरा जो ये ब्लैक वाला प्रोब है इसे हम क्या करेंगे, रेड जो ये है बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल, ये टर्मिनल पे ये ब्लैक वाला पोर्ट लगाएंगे, ठीक है। तो देखिए, रीडिंग जो है ये 0 का आसपास ले रहा है, ठीक है। मल्टीमीटर पे देखिए 0 वोल्ट का आसपास ले रहा है। और इसमें भी देखिए ग्राउंड में भी सेम जो ये टॉलरेंस है मल्टीमीटर का, दोनों को शॉर्ट करने में भी वही रीडिंग ले रहा है। तो इसमें भी जीआर वैल्यू कोई भी शो नहीं कर रहा है। अगर जीआर वैल्यू जो एक डायोड जैसा बराबर आएगा जीआर वैल्यू, क्योंकि जितना सारा यहाँ पे कंपोनेंट लगा हुआ है सब ट्रांजिस्टर लगा हुआ है। तो ये ट्रांजिस्टर का अगर 2 लेख का हम लोग रीडिंग लेंगे तो उसमें एक डायोड जो वैल्यू आता है उतना ही फ़र्क आएगा, ठीक है। तो इस फ़ोन में इसलिए हम कहीं भी अगर जीआर लेंगे
तो उसका जो वैल्यू है वो 350 से लेके 700 का आसपास आ जाता है। ठीक है, नहीं है इसमें जो इजी प्रोसेस से हम फॉल्ट फाइंड करेंगे वो पहले कोशिश करते हैं कौन सा प्रोसेस हम अप्लाई कर सकते हैं। पहले जितना सारा कनेक्टर है और कैमरा है ये सबको हम लोग यहाँ से निकाल देंगे। ठीक है, तो देखिए मैं धीरे धीरे करके सब निकाल देता हूँ। तो इसमें कैमरा का थोड़ा फोकस में दिक्कत हो रहा है, पहले फोकस को लग कर देता हूँ। देखिए, अगर फ्रेंड वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और मेरा जो ये यूट्यूब चैनल है इसे भी सब्सक्राइब करके रखना। आगे और भी बहुत सारा वीडियो आने वाला है और कुछ दिन का अंदर मैंने यहाँ पे ईएमसी का रिलेटेड और यूएफएस रिलेटेड वीडियो डालता रहूँगा। जो अगर आप लोग कहीं पे भी सीखने के लिए जाओगे तो 5 से 6 हज़ार रुपया मिनिमम कॉस्ट लेगा। तो देखिए मैंने ये मदरबोर्ड को निकाल लिया है। ठीक है, तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए मैंने स्मोक जितना सारा मदरबोर्ड है फुल मदरबोर्ड पे मैंने स्मोक अप्लाई कर दिया है और जो आईसी सील है उनका ऊपर में ही अप्लाई कर दिया। ठीक है, क्योंकि ये अभी नहीं निकलेंगे, पहले कहाँ पे शॉर्ट हो सकता है वो थोड़ा सा गेस करने के बाद हम लोग आईसी सील को निकाल देंगे। ठीक है, क्योंकि ये जो मेन जो प्राइमरी लाइन है इसमें शॉर्ट है तो ये आसानी से हम लोगों को मिल जाएगा। ठीक है, अगर सेकेंडरी पे होता तो हम लोग ये जो आईसी सील है ये सब निकाल देते, लेकिन ये जो प्राइमरी लाइन पे शॉर्टिंग है तो इसलिए हम लोग इजी इसे फाइंड कर सकते हैं। तो देखो इसमें कैसे करना है वो मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। देखो मैंने 2 वायर ले लिया है जो शॉर्ट किलर का मतलब ऑल्टरनेटिव मैंने डीसी पावर सप्लाई यूज़ कर रहा हूँ। तो इसमें जो पॉजिटिव कनेक्शन का ये टीपी पॉइंट है तो इसमें मैंने पॉजिटिव को सोल्डरिंग कर देता हूँ। ठीक है, तो ये पॉजिटिव पे पॉजिटिव को सोल्डरिंग कर देता हूँ। अभी ये जो नेगेटिव है ये नेगेटिव को भी मैंने सोल्डरिंग कर दूंगा। यहाँ पे नेगेटिव को मैंने यहाँ पे सोल्डरिंग कर दिया है। अभी जो यहाँ पे देखने वाला सीन देखेंगे कहाँ पे शॉर्ट हो रहा है। तो फ्रेंड ये जो सेक्शन है इसमें थोड़ा सा हीटिंग सेंस हो रहा है। ठीक है, तो फ्रेंड अभी आप लोगों को दिखाता हूँ ये जो शॉर्ट है वो कहाँ पे था। देखिए यहाँ पे शॉर्ट मिल चुका है, मतलब ये जो कंपोनेंट यहाँ पे डाला हुआ है इसके साथ बैटरी का डायरेक्टली कोई लिंक नहीं है। ठीक है, फिर भी यहाँ पे शॉर्ट शो हो रहा है। तो आप लोगों को मैंने फिर से दिखा रहा हूँ कहाँ पे ये शॉर्ट मैंने फाइंड कर लिया है। तो देखो मैंने दोबारा यहाँ पे स्मोक लगा देता हूँ। यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा अप्लाई कर दूँगा क्योंकि इस कंपोनेंट पे हम लोगों को शॉर्ट मिल चुका है। तो देखो यहाँ पे मैंने कैमरा का जो फोकस है ये जूम करके यहाँ पे ले लेता हूँ। ये जो है HDR वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो इसमें थोड़ा सा आप लोगों को इतना तक ही जूम मिलेगा। तो देखो ये देखो इसका जो ये जो कंपोनेंट है ये देखो इसका मेल्टिंग हो रहा है जो स्मोक लगाया था हमने। ठीक है, ये स्मोक जो लगाया वो मेल्टिंग हो रहा है तो ये कंपोनेंट हमारा शॉर्ट है। तो इसे पहले निकाल देते हैं। इधर जो 2 वायर लगा दिया है पहले वो निकाल देते हैं। ठीक है, ये जो वायर लगा दिया है शॉर्ट किलर का ये निकाल देते हैं पहले। तो ये पे
हम लोगों को जो कंपोनेंट शॉर्ट मिला है वो कंपोनेंट को पहले हम लोग निकाल देते हैं, ठीक है। तो देखो ऐसे जो कंपोनेंट है उसे हम निकाल दिया है। ये कैपेसिटर था, कैपेसिटर को निकाल दिया है। अभी एक बार चेक करते हैं। मल्टीमीटर को पहले बाजार मोड पे लेके जाते हैं। बाजार मोड पे लेने के बाद हम लोग एक बार चेक करके देखते हैं। देखिए बाजार मोड पे लेके आया, अभी चेक करना है। देखिए अभी कोई शॉर्ट नहीं हो रहा है, ठीक है। ये देखिए एक साइड पे बीप करेगा और दूसरे साइड पे कोई बीप नहीं करेगा। तो जो कंपोनेंट वहाँ पे था उस टाइप का, वो साइज़ का दूसरा कोई डेड बोर्ड से एक कैपेसिटर को वहाँ पे डाल देना पड़ेगा। ये कंपलसरी नहीं है, क्योंकि अगर आप एक अच्छा टेक्नीशियन हो तो आपको ये करना पड़ेगा। नहीं है तो अगर ये जो मदरबोर्ड है वो कंपोनेंट अगर वहाँ पे नहीं रहता तो मदरबोर्ड का कोई बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। बहुत कोई दूसरा कोई आईसी, पावर आईसी, सीपीयू, इसमें कोई इफेक्ट पड़ सकता है, ठीक है। जो वो कैपेसिटर का ऊपर ये इफेक्ट आ गया है वो डेड हो गया, लेकिन मदरबोर्ड को कोई नुकसान होने नहीं दिया है। तो इसलिए वो जो कंपोनेंट आप निकाल दिया है, सेम कोई मदरबोर्ड, कोई उस टाइप का कोई मदरबोर्ड से उतना बड़ा कैपेसिटर को निकालना है। निकालने के बाद वो कैपेसिटर आप लोगों को वहाँ पे ढाल देना पड़ेगा, ठीक है। नहीं है तो कोई नेक्स्ट टाइम अगर कोई ऐसा कोई सिचुएशन आ जाएगा तो ये मदरबोर्ड फिर से डेड हो जाएगा। दूसरा कोई बड़ा वाला कोई कंपोनेंट, कोई मतलब दूसरा कोई आईसी वगैरह ख़राब हो सकता है। देखिए इसमें ये जो, इसमें देखिए ये सेम साइज़ का ये तीनों कैपेसिटर है। इसमें से कोई भी एक कैपेसिटर निकाल लो और वहाँ पे डाल दो। इसमें कोई भी मदरबोर्ड से आप निकल के डाल सकते हो, लेकिन वो नहीं डालोगे फिर भी कोई दिक्कत नहीं है। अगर नहीं डालोगे तो दूसरा कोई, अगर नेक्स्ट टाइम कोई अगर ऐसा सिचुएशन पे आ जाएगा तो मदरबोर्ड का, पावर आईसी, सीपीयू, इसमें कोई इफेक्ट हो सकता है। तो हम लोग क्या करेंगे, इसे दूसरा कोई मदरबोर्ड से फिर से रिफिल कर देंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पे मैंने जो कैपेसिटर है फिर से रिस्टोर कर दिया है। अभी पूरा का पूरा बोर्ड को हम क्लीन करेंगे। बहुत ही अच्छे से क्लीन करना पड़ेगा, ऐसे नहीं छोड़ना है। देखिए जैसा कस्टमर ने दिया है पहले जैसा, वैसे ही मदरबोर्ड उनको भी डिलीवर करना है, क्योंकि जितना साफ़ सफाई रखोगे उतना ये जो फ़ोन है उसका लॉन्जेविटी बढ़ेगा, ठीक है। ये जितना साफ सफाई रखोगे उतना अच्छा है। देखो बहुत बढ़िया से मैंने सफाई कर दिया है। फिर से इधर भी थोड़ा सा है, फिर इससे भी मैंने अच्छे से क्लीन कर देता हूँ। तो देखो ये जो मदरबोर्ड है इसे बहुत ही अच्छे से मैंने क्लीन कर दिया है, ठीक है। अभी एक बार ऑन करके देखते हैं। तो यहाँ पे जितना सारा कैमरा है वो पहले मैंने रजिस्टर कर देता हूँ। देखो मदरबोर्ड को अच्छे से यहाँ पे जो इसका हाउसिंग है उसमें अच्छे से फिटिंग कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड, फाइनली ये जो मोबाइल है, ये देखिए ये ऑन हुआ है, ठीक है। देखिए ये जो फ़ोन है ये ऑन हो चुका है। तो आपका सामने जो पूरा का पूरा वीडियो मैंने बनाया है, तो इसमें अगर ऐसे ही अपलोड कर दूंगा तो ये 40 मिनट का आसपास शायद मेरा जो रॉ वीडियो है वो हुआ है। तो इतना बड़ा वीडियो अगर अपलोड करूंगा तो आपको भी बोरिंग फील हो जाएगा, और जितना सारा कुछ अनवांटेड चीज़ है जो ये वीडियो करने के टाइम कोई कस्टमर के साथ बातचीत किया है तो वो भी रिमूव कर देना पड़ेगा, नहीं तो वो भी रहेगा तो अच्छा नहीं लगेगा। तो देखिए ये जो फ़ोन है ये फाइनली
ऑन हो चुका है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो, हैव ए नाइस डे।